ये जो आप देख सकते हो ये कार्बन जैक है जिसका कार्बन घिस चुका था, ये देख सकते हो आप। और ये है फ्रंट लोड मशीन के अंदर लगता है नीचे की तरफ। हमने सोचा पहले इसके अंदर नया लगाया, लेकिन नया हमने कोशिश की ढूंढने की, लेकिन हमें मिला नहीं। तो हमने सोचा कि इसी को ठीक करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि नया तो मिलेगा नहीं। तो हमने इसी के अंदर थोड़ा सा जुगाड़ बिठाया, क्योंकि जुगाड़ में तो इंडिया आगे है। तो हमने इसी के अंदर जुगाड़ बिठाया। पहले मशीन में दिक्कत आ रही थी, मोटर चल नहीं रही थी इस जैक की वजह से। मतलब इसका कार्बन घिस चुका था उसकी वजह से। अब ये चल रही है एकदम, मशीन ओके है एकदम। और मशीन A1 कंडीशन के अंदर अभी चल रही है।